वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जिज टेक्नोलॉजी। आज मैं लेकर आया हूँ ओल्ड कंप्यूटर और न्यू मॉडल कंप्यूटर के जो डिफरेंट होते हैं उनको बताने वाला हूँ। आपको मैं इससे पिछले वीडियो में बताया था कि ओल्ड कंप्यूटर और न्यू मॉडल के कंप्यूटर के बारे में क्या डिफरेंट होते हैं। तो गाइस, आज वो वीडियो मैं लेकर आया हूँ। इस वीडियो को पूरी वॉच करें। और गाइस, इसके साथ साथ मैं आप लोगों के लिए एक नई चीज़ लेकर आया हूँ, जो टाइपराइटर। गाइस, टाइपराइटर एक मशीन होता है जो आज से बहुत पहले उसका इस्तेमाल किया जाता है और आज भी उसका इस्तेमाल में लाया जाता है, लेकिन गाइस वो बहुत कम इस्तेमाल में आती है। टाइपराइटर एक मशीन होती है जिसमें हम किसी लेटर को टाइप करते हैं। उसमें बहुत सारे कीज लगे होते हैं, उससे हम किसी भी लेटर को उससे टाइप कर सकते हैं। तो गाइस, उसके बारे में भी हम जानने वाले हैं इस वीडियो में। और इस वीडियो में गाइस मैंने ओल्ड कंप्यूटर और न्यू मॉडल कंप्यूटर के बारे में पूरी नोट्स डाल दिए हैं और आप इस वीडियो को पोस्ट करके उसको बारे में डिटेल से पढ़ सकते हैं। और इस वीडियो में बहुत सारे मैंने नोट्स डाला है, आप इस वीडियो को पोस्ट करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। और मैंने जो टाइपराइटर है उसके बारे में भी पूरी अच्छे से डिटेल से मैंने उसके बारे में पूरी पिक डाल दिया है, वीडियो डाल दिया है। आप उसको पोस्ट करके आप उसको अच्छे से नोट्स को पढ़ सकते हैं। तो गाइस, प्लीज़ इस वीडियो को पूरी वॉच करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गाइस, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने कंप्यूटर की पूरी डिटेल्स को बताया है और उसमें कंप्यूटर व्हाट इज़ द कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या होता है उसके बारे में बताया है, और कंप्यूटर का फुल फॉर्म क्या होता है उसके बारे में मैंने बताया है। तो गाइस, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो में गाइस मैं कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो डालने वाला हूँ इस चैनल पे। तो गाइस, मैं अब इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलने वाला हूँ, जो जिसमें आपको मैं लेकर आ रहा हूँ नोटपैड और वर्डपैड और वर्ड, MS वर्ड के बारे में बताने वाला हूँ। तो गाइस, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना न भूलें। और गाइस, इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर से मिलने वाला हूँ, जिसमें आपको मैं MS ऑफिस वगैरह के बारे में सारे में डिटेल से बताऊँगा। MS ऑफिस के जितने भी टूल्स होते हैं, एक्सेल गाइस, पावर पॉइंट, MS वर्ड, वर्डपैड, नोटपैड, इसके बारे में मैं पूरी डिटेल से वीडियो बनाकर इस चैनल पे अपलोड कर दूँगा।